अरे भगवान, ये पागल बच्ची अपने फोन के सामने 4-5 लड्डू को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये बच्ची लड्डू के ऊपर चल रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के सामने भुट्टे को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का भुट्टे पर से फिसल रहा है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़कियां भी अपने फोन के सामने 2 जूते को रखकर कुछ ऐसा करने लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था तो आप लोग तो भर भर के लाइक करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक, एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़कियां कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये लड़कियां जूते के ऊपर से कूद रही है। मतलब औसम यार।